मेरे घर में जब भी किसी को सर्दी, खांसी, जुकाम या फिर सोर थ्रोट होता है ना, तो मैं फटाफट से ये देसी काढ़ा जरूर बनाती हूँ, जिससे इंस्टेंट रिलीफ मिल जाता है। इस काढ़े को बनाने की खास बात तो ये है कि इसकी सारी सामग्री आपको किचन में ही मिल जाते हैं। बस 2 चीजें आप बिल्कुल भी स्किप मत करना, जो कि है तुलसी के पत्ते और पान के पत्ते। इससे आपके गले को बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। तो जब तक ये काढ़ा पूरा बॉयल होके आधा नहीं हो जाता है, तब तक हम इसको पका लेंगे। फिर आप इसको छान लीजिए और मीठेपन के लिए आप इसमें शहद या फिर जैगरी का यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा लेमन जूस भी जरूर डालिएगा। इस काढ़े को आप दिन में 2-3 बार ले सकते हैं, पर सच बताऊं ये काढ़ा कम और एकदम मस्त वाली हर्बल टी ज्यादा लगती है। तो इसकी डिटेल रेसिपी और इंग्रेडिएंट्स मैंने कैप्शन और डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।